अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं शाज़ेब और आप देख रहे हैं ग्लोबल बर्ड्स। उम्मीद है कि आप और आपके बर्ड्स खुश, हेल्दी और एक्टिव होंगे। तो आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है कि बर्ड्स मोल्ट क्यों करते हैं, कब करते हैं, कैसे करते हैं, इसकी क्या क्या निशानी है और कितने टाइम बाद करते हैं और कितने अरसे के लिए करते हैं। और जब बर्ड्स मोल्ट करें तो हमें उनको क्या क्या देना चाहिए, ये बर्ड्स करते क्यों हैं, इसकी वजह क्या है। तो इस बारे में हम मोल्ट की कुछ मोल्ट के बारे में हम बात करेंगे कि किसी वजह से होता है, जो मैंने अभी आपको बताया इसके हम बारे में बात करेंगे आज। तो सबसे पहले ये कि बर्ड्स मोल्ट करते कब हैं। तो बर्ड्स जो हैं ये जब बच्चे से जब बर्ड्स जो होते हैं जब छोटे होते हैं, बेबी होते हैं, तो जब ये बेबी से एडल्ट होते हैं, जब ये जवान होने लगते हैं तो उस टाइम वो एक बार मोल्ट करते हैं। और जितना बड़ा बर्ड्स होगा वो उतना टाइम लेगा मोल्ट करने में, मोल्ट से फारिग होने में, और जितना छोटा होगा उतनी जल्दी करेगा। जैसे कि बजीज़ होते हैं, बजीज़ जो है ये 1 महीने में मोल्ट से फारिग हो जाते हैं। इसी तरह जो बड़े पेयर्स हैं, अब आप फ़िशर पे आ जाएं, फ़िशर वगैरह पे, तो ये तकरीबन 2.5 महीने तकरीबन लेते हैं, 2 से 3 के महीने तकरीबन। इसी तरह कॉकटेल वगैरह भी इतना ही टाइम लेते हैं। रिंग नेक पे आ जाए तो रिंग नेक तकरीबन 5 से 4 महीने यानी 4 से 5 महीने लेते हैं। और अगर आप इनसे बड़े आ जाएँ, अच्छा सन क्यूनियर वगैरह सब ना इसी में आ जाएंगे, तकरीबन कुछ हफ्तों का या 1 आध महीने के ऊपर नीचे फ़र्क होगा। और अगर आप मकाओ पे आ जाएँ, कोकाटू मकाओ, इस पे आ जाए तो तकरीबन ये 7 से 8 महीने लेते हैं। तो इतने महीने ये लेते हैं। अब ये इसका क्या मतलब एक ही बार करते हैं या बार बार करते हैं या कितनी दफ़ा करते हैं और कितने टाइम पीरियड बाद करते हैं। तो एक तो ये जब ये जवान होते हैं उस टाइम करते हैं। दूसरा ये साल में, अब बर्ड्स की अपनी अपनी नेचर पे होता है, कुछ बर्ड्स साल में एक बार करते हैं, कुछ बर्ड्स 2 साल में एक बार करते हैं, कुछ 3 साल में करते हैं। ये कुदरती अमल है। तो ये बर्ड्स के अपने ऊपर होता है, जितनी जैसी उसकी नेचर होगी वो इस एतबार से करता है। वो साल में एक बार करेगा या 2 साल में एक बार करेगा, वो उसकी अपनी नेचर है। उसके बाद ये है कि बर्ड्स मोल्ट करते हैं तो हमें क्या करना चाहिए। तो जब बर्ड्स मोल्ट करते हैं तो हमें उनको उस वक्त क्या कहते हैं, विटामिन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो विटामिन में हम क्या कहते हैं, जो हम इस्तेमाल कराते हैं, पी सिरप, इस तरह की जो हम इस्तेमाल कराते हैं, ये गर्मियों में तो इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए। और अक्सर बर्ड्स जो हैं गर्मियों में ही मोल्ट करते हैं, तो हमें उस वक्त इनको सब्जियाँ इस्तेमाल करानी चाहिए। यानी जितनी ज़्यादा से ज़्यादा आप समर सीज़न में और मोल्ट के सीज़न में इनको सब्जी इस्तेमाल कराएंगे तो उतना ही आपके बर्ड्स के जो पर हैं वो और ज़्यादा शाइनी निकलेंगे। ठीक है। अच्छा, एक बात यहाँ पर ये बता दूँ कि अक्सर कुछ जो नए हमारे शौकीन होंगे वो सोच रहे होंगे मोल्ट होता क्या। तो मोल्ट कहते हैं बर्ड्स जब अपने पर को झाड़ता है और नए पर निकालते हैं तो इसको मोल्ट कहते हैं। मतलब आपने देखोगे बाज़ औक़ात बर्ड्स अपने पर झाड़ रहा होता है। आप देखते हैं रोज़ाना अगर कोई सफाई करता है अपने केज की, वो देखता है भाई कल मैंने पूरा अपना पिंजरा या कॉलोनी साफ़ की थी, और फिर दोबारा अगले दिन आके देखते हैं तो फिर उसमें इतने सारे पर पड़े होते हैं। तो वो निशानी होती है कि बर्ड्स मोल्ट कर रहा है, अपने पर गिरा रहा है। तो ये मोल्ट की निशानी होती है ना कि बर्ड्स अपने पर गिरा रहे होते हैं बहुत सारे, और इसी को मोल्ट कहते हैं कि अपने बर्ड्स पर गिराते हैं और नए पर निकालते हैं। ये कुदरती एक अमल है। अब ये कि मोल्ट्स क्या कहते हैं, जब हो बर्ड्स को तो क्या हमें उनसे ब्रीड लेनी चाहिए। तो जब भी बर्ड्स को मोल्ट हो तो हमें उस दौरान उससे ब्रीड नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि जब बर्ड्स को मोल्ट होता है, जब बर्ड्स मोल्ट सीजन में होता है तो उस टाइम उसके अंदर विटामिन की काफ़ी कमी होती है ना, उस टाइम वो कमज़ोर होगा। जैसे किसी के पास हैंड टाइम बर्ड्स है, हैंड टाइम उसके पास रिंग नेक है, या कोई सा भी इसके पास हैंड टाइम बर्ड्स है और वो बोलता भी है, टॉकिंग भी है, तो आप देखेंगे उस टाइम यानी मोल्ट के सीज़न में जब वो मोल्ट करेगा हैंड टाइम बर्ड्स तो वो बोलना कम कर देगा। इसी तरह जो नॉर्मल केजेस बर्ड्स होते हैं वो भी आप देखेंगे काफ़ी सुस्त हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि उस टाइम उनके अंदर विटामिन की कमी होती है। तो हमें मोल्ट के सीज़न में, जब बर्ड्स मोल्ट के सीज़न में हो, जब वो मोल्ट कर रहे हो, तो उस टाइम हमें उनसे ब्रीड नहीं लेनी चाहिए। क्योंकि अगर आप ब्रीड लेंगे भी और बिलफा तो ब्रीड कर भी देते तो फिर वही बच्चे कमज़ोर निकलेंगे, विटामिन की कमी होगी, इनके पर पूरे नहीं होंगे, फ्रेंच मोल्ट हो जाएगा और बहुत सारे मसले हो जाएंगे, बर्ड्स कंडम निकलेंगे, तो बहुत सारे मसले हो सकते हैं। तो इसलिए मोल्ट के सीज़न में ना बर्ड्स से नहीं लेनी चाहिए ब्रीड। अब अगली बात ये कि बर्ड्स ये मोल्ट क्यों करते हैं, क्या मोल्ट से बचा जा सकता है या किसी बीमारी की वजह से बर्ड्स मोल्ट करते हैं, या अगर बर्ड्स मोल्ट कर सीज़न पे आ जाए तो उन्हें हम कैसे मतलब उससे बचाएं। तो देखिए ये कुदरती अमल है ना, ये किसी बीमारी की वजह से या किसी चीज़ की वजह से नहीं होता ना कि बर्ड्स को बीमारी लग गई या कुछ हो गया, इस वजह से बर्ड्स मोल्ट सीज़न करते हैं। मैंने अभी पहले भी कहा कि कुदरती अमल है, जो बर्ड्स मोल्ट करते हैं ये कुदरती अमल है। तो इसमें कोई बीमारी नहीं होती ना, ये कुदरत की तरफ से एक अमल होता है।
और तो इस वजह से हमें परेशानी नहीं होनी चाहिए। अगर कोई बर्ड्स मोल्ड पे आ जाता है तो हमें उस वक्त करना क्या चाहिए, हमें करना चाहिए कि हमें उसको, अगर हमारे पास कॉलोनी है, कोई बड़ी कॉलोनी, तो हमें उसको कॉलोनी में छोड़ देनी चाहिए और हमें उसको डेली विटामिन देनी चाहिए। मतलब हमें उसको डेली सब्जियाँ दें, क्योंकि गर्मियाँ हैं और अक्सर बर्ड्स गर्मियों में ही मोल्ड पे आते हैं, तो हमें उसको डेली सब्जी देनी चाहिए, क्योंकि जितनी आप सब्जियाँ देंगे उतना उसकी विटामिन की कमी पूरी होगी, क्योंकि सब्जियों में विटामिन बहुत ज़्यादा होती है। तो हम इससे बच नहीं सकते, ना ही कि किसी बीमारी की वजह से होता है। तो ये कुदरती हमारे लिए खुद ब खुद होगा। तो बस आपने यही करना है कि जब बर्ड्स मोल्ड पे आए तो आप उसको ज़्यादा से ज़्यादा सब्जियाँ दें। तो उम्मीद करते हैं कि आपको आज की वीडियो पसंद आएगी। तो अगर वीडियो पसंद आए तो इसको बस लाइक करें, शेयर करें और कमेंट कर दें। और अगर दिल करता है चैनल पसंद आए, वीडियो पसंद आए, तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। इंशाल्लाह फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। जब तक अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।